अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को यूट्यूब पे सर्च करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं और आपने ये पहले वाले 2 वीडियो मिस किए तो मैंने इसके लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए, आप उसे ज़रूर एक बार चेक करें। तो चलिए अभी बनाते हैं हमारा आज का मेन्यू, वो है खाखरा चाट। तो गाइज़ हमारा खाखरा चाट यहाँ पे बन के रेडी है। होप आपको ये अच्छा लगा होगा, आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। थैंक यू।